मचाओ एक ऐसी पैरट स्पीशीज जो सिर्फ सुंदर ही नहीं बल्कि सुपर इंटेलिजेंट भी है। ये बर्ड्स अपनी मेमोरी पावर से ह्यूमंस के फेसेस तक याद रख सकते हैं फॉर इयर्स। और गेस व्हाट, मकॉस अपने पार्टनर के साथ लाइफ टाइम तक रहते हैं। एकदम लॉयल लव बर्ड्स। इनकी लाउड कॉल्स जंगल के 1 किलोमीटर तक सुनाई देती है। सीरियसली पावरफुल वोकल्स। नेचर ने इस बर्ड को बनाया है एक फ्लाइंग रेनबो जैसा, स्मार्ट भी, स्टनिंग भी। फॉलो करो फॉर मोर अमेजिंग बर्ड फैक्ट्स। बर्ड्स फैक्ट सीरीज में मिलते हैं नेक्स्ट शॉर्ट में।